गुड आफ्टरनून गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल द अप शिफ्टर। तो आज है 18 अक्टूबर और मैं अभी शेर भाई के पास आ रखा हूँ। मेरी बाइक में काफ़ी जगह से कुछ वियर्ड सी आवाज़ आ रही थी, वाइब्रेशंस बहुत ज़्यादा हो रही थी, तो मुझे उसको दिखाना था रही एंड कुछ सही नहीं लग रहा है। इंजन खुलेगा इस बाइक का, जो कि है काम होगा तगड़ा इस बाइक का। यार जब लगता है ना बाइक बिल्कुल सही हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा बड़ा सा खर्चा आता है, फटका सा आता है कि क्या ही बताऊँ। चलिए दिखाते हैं। इंजन खुलने लग रहा है बाइक का, ऊपर चढ़ा दिया अभी और दिखाते। ये ऊपर लगी हुई है बाइक हमारी और इंजन खोलने की शुरुआत हो चुकी है। तो पता नहीं क्या खर्चे रहता है क्या नहीं रहता है। बाकी बाइक तो खुल ही रही है, धीरे धीरे देखते हैं। आप लोगों को भी दिखाता रहूँगा वीडियो के अंदर में, और क्या प्रॉब्लम आई है इसमें और क्या खर्चा आता है इसका सब आपको भी बता दूंगा वीडियो के अंदर। तो वीडियो के साथ बने रहिए और ये अगली क्लिप देखिए ताकि आपको पता चले कि आवाज़ क्या आ रही थी मेरी बाइक में से। क्रैंक शाफ्ट में आया, कहीं इंजन के अंदर से आवाज़ आ रही थी, तो वो दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। चलिए कंटिन्यू करते हैं वीडियो को। तो फाइनली इंजन नीचे आ चुका है। फिर देखो गाइस बाइक कैसी सी हो गई है, फुली मतलब पैडल लगा लो यहाँ पे। इंजन तो उतर चुका है इसका और इंजन जो है वो पड़ा है यहाँ पे। आज नहीं लगता इस बाइक पे काम होने वाला है, इसमें लगेगा काफ़ी टाइम, कल होगी जाके कंप्लीट है। इसकी जो है क्रैंक शाफ्ट में दिक्कत आ गई है। अभी देखते हैं रिपेयर करेंगे कि नहीं लगाएंगे, वो तो जो बेटर रहेगा भैया बता देंगे। बट काम लंबा हो गया। वैसे ऊपर हेड में तो कोई दिक्कत नहीं थी ना, आप कह रहे थे ना हेड में से भी लग रहा है कुछ।
डाटा भी चेक करूँगा मैं। अच्छा। फैन को आप फटा रहेगा। थोड़ा सा प्लास्टिक वाला ओपन हार्ट सर्जरी हो रही है फ्री में। नीचे कर थोड़ी नीचे ये प्रॉब्लम है। तो इंजन जो है लाश बन के खुल के आ चुके हैं हाथों में। 3, 4, 50, 60 सारे हिस्से हो गए इसके अब। सो गाइस ये जो है पार्ट 1 है। मैं इसको एंड नहीं कर पाया था ठीक से, तो इसीलिए मैंने अभी कर रहा हूँ इसको एंड। ठीक है, इंजन ऑलमोस्ट डिसअसेंबल हो चुका है बाइक का। और इसमें अब क्या है कि अगले दिन जो है मंडे था, जो कि छुट्टी होती है, तो ट्यूसडे को बाइक जो है वापस रीअसेंबल होगी, तो वो आपको पार्ट 2 में दिखेगा। तो आप उसके लिए प्लीज़ वेट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर देना वीडियो को, और नीचे बेल आइकन है उसको दबा देना, ताकि आपको पता चल जाए मेरे अगला पार्ट 2 कब आने वाला है। तो आपको पूरा वीडियो अगली वाली में सारा समझ आ जाएगा अच्छे से। तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस, बाय बाय।